बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर अहमद चौधरी नुमान नेचुरल टिप की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बरवक़्त पहुँचती रहे। ये नुस्खा आपके सामने लेके आया हूँ। कंपनी के दो प्रोडक्ट हैं उन लोगों के लिए यार जो बेचारे बहुत गरीब हैं, मुफलिस हैं, परेशान हैं, हालात के सताए हुए हैं। बहुत सारे नुस्ख़ात इस्तेमाल करने के बावजूद यार रिजल्ट नहीं मिल रहा। आज यार उन तमाम लोगों को, उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम मेडिसिन को भूल जाएं। मेरे कहने के मुताबिक इस नुस्खे को आपने इस्तेमाल करना। इसके फ़ायदे तो ज़रा सुन लें। फ़ायदे इसके क्या हैं? जो लोग कहते हैं नज़ला बहुत है, मिनट बाद एक मिनट बाद रेशा चल कर बह कर खारिज होता है, ज़ुकाम नज़ला ज़ुकाम बहता ही जा रहा है, बहते जा रहा है, फ़ायदा नहीं होगा। एक जो कहते हैं खांसी बहुत शदीद है, सीने पर बलगम का जमाव हो चुका है। और खांसी भी कौन सी है? खांसी भी एसाबी खांसी है। ये बात भी ज़हन में रखिएगा। खांसी दो किस्म की होती है, एक खुश्क खांसी होती है, एक तल खांसी होती है। ये तल खांसी के लिए, तल खांसी में बलगम का जमाव होता है और खुश्क में जमाव होता है मगर उसकी बलगम की रंगत पीली होती है, इसमें बलगम की रंगत सफ़ेद होगी। ये छोटी छोटी बातों को जब आप नोट करेंगे ना, फिर आपको पता चलेगा क्वालिफाइड की बातें कैसी हैं, अताइयों की बातें कैसी हैं। अताई बाज़ बोलने में बुलंद बाला दावे करेंगे मगर उनकी लैंग्वेज, उनका अल्फाज में वज़न नहीं होगा। ये नुस्खा आपने इस्तेमाल कैसे करना? लेंगजोल शरबत अशरफ कंपनी का 2 से 3 चम्मच सुबह दोपहर शाम नीम गर्म पानी में डाल के 3 चम्मच, 2 नहीं 3 चम्मच नीम गर्म पानी में डाल के पी लें। इसके इस्तेमाल से क्या होगा? खांसी में फाका होगा, बलगम आहिस्ता आहिस्ता तहलील होना शुरू हो जाएगी। फिर उसके बाद 5-10 मिनट बाद ये कलशी का शरबत बनफशा ये इस्तेमाल करना। ये भी 3 चम्मच आपने इस्तेमाल करनी। ये सादा वैसे ही इस्तेमाल कर लें। ये चंद दिन आपने इस्तेमाल करना है। इतने दिन आपने दूध से बनी हुई अशिया, तली हुई अशिया, दूध वाली अशिया, मक्खन से बनी हुई, चावल, जितनी भी फास्ट फूड से जितनी असाबी अशिया वो इस्तेमाल नहीं करनी। क्योंकि अगर आप असाबी अशिया इस्तेमाल करोगे, आपका मजाज भी असाबी है, तो फिर बलगम में इजाफा होगा, बलगम खारिज नहीं होगी। तो ये दो चीज़ें आप मेरे कहने के मुताबिक इस्तेमाल करें। चंद दिन के इस्तेमाल करने से बलगम का खात्मा होगा, छाती आपकी साफ़ होगी। जिन लोगों की छाती शाएँ आवाज़ें करती हैं या सांस भारी होकर निकलता है, अटक के निकलता है, उन तमाम अमराज से आपको निजात मिलेगी। दुआ में याद रखिए। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।